तो आज मैं लेके आया हूँ ये माइक है। इस माइक के फोन में आवाज़ अच्छी नहीं आती, उसके लिए माइक है। इसे अनबॉक्सिंग करके देखते हैं, फिर देख लेंगे कि आवाज़ अच्छी आती है या फिर नहीं आती। ये चार्जर केबल नहीं है, ये फोन के अंदर लगेगा। ये आईफोन के लिए एक माइक, दो माइक है। कनेक्ट करने के बाद मुझे अच्छी आवाज़ मिल रही है मेरे फ़ोन में। मेरे फ़ोन में माइक